देखो प्राथमिक पर्यायर भुवनेश्वर 200 ट्राफिक पुलिस आज कान परीक्षा करा कथा हूँ जिते छकरे माने ड्यूटीरत ट्राफिक पुलिस माने विभिन्न समय विकटाल शब्द शुणती गाड़ी हॉर्न बेसी शुणी था से समय कान समस्या देखा जाए। आपड़ देखुं बर्तमान निर्तार पक्षर एक परीक्षार आयोजन कमिशन पुलिस प्रयास रे जो 200 ट्राफिक पुलिस कर्मचारी माने ट्राफिक पोस्ट काम करती विभिन्न समय हॉर्न शुणा जो भाव में गाड़ी साउंड पॉल्यूशन माध्यम से प्रभावित होता से कानर जत्न नेबा कान ठीक अच्छी ना नहीं जानापी एक प्रयास करा जो परीक्षा जदि कान खराब थाए ताहार रेमेडी कहुच्छी कि से कानर जत्न नेबे कौन रखले कान भल हम एभली आज प्रयास करा देखुं बर्तमान ये हूँ ट्राफिक पुलिस स्टेशन 1 एक नंबर ट्राफिक पुलिस स्टेशन ट्राफिक पुलिस भाई मानकर कान परीक्षा करा ट्राफिक डीसीपी आम सहित तपन महांती आलोचना करवा सर ये आज ये प्रयास कहीं आज आप जानते आज मार्च 3 वर्ल्ड हियरिंग डे पालन कर ट्राफिक पर्सनल एक्चुअली सब वेरी प्रोन टू साउंड एंड नॉइज पॉल्यूशन आम डिसाइड कलु कमिशन निर्देश गोटे डिसाइड कलु निर्तार सहित कथबार्ता कर आज आम स्क्रीनिंग टेस्ट करे जिते ट्राफिक पुलिस पर्सनल अच्छे कान स्क्रीनिंग टेस्ट करा काले से किसी इम्पैक्ट थी हियरिंग इम्पैक्ट थी देखिए और तार से रेमेडी भी बतेबे आम मोर देन 200 ट्राफिक पुलिस कन्स्टेबल डाकिचु आज से टेस्ट करा अनेक ट्राफिक कंट्रोल रही आज 200 अन्य यहाँ फेज वाई फेज करने भाविचु से टाइमिंग देखिए से आम से कथबार्ता कर फेज वाई फेज करेंगे जिते ट्राफिक पुलिस पर्सन अच्छे समस्त टेस्ट स्क्रीनिंग करा इयर प्लग लगे एडवाइस करा नहीं बर्तमान तो स्क्रीनिंग चली एक्चुअली तार से रेमेडी कहे एक्चुअली तार प्रोटेक्शन कौन करहब रेमेडी कौन करहब कथबार्ता करेंगे नेक्स्ट फॉलो एक्शन करेंगे। देखा जो बुलेट आप धरुले मझे ऑपरेशन कर बुलेट गोटे विकटाल शब्द करुले मल्टीपुल हॉर्न लगाई बस गुड़िक जो प्रेशर हॉर्न लगाई से गुड़ा बेसी प्रभाव पकाए कि निश्चय से तो निश्चय प्रभाव पकाऊ दुई जेहेतु ट्राफिक पोस्ट रोच से साउंड पॉल्यूशन ये बेसी सब एक्सपोजर रोच साउंड पॉल्यूशन को से तो एक्सपोजर होती अस्वीकार करहबनी आउ रिसेंटली आम बहुत भी सीज कर बर्तमान स्क्रीनिंग टेस्ट करा आम सहित डॉक्टर अच्छा सहित प्रतिक्रिया नवा सर ए कौन जना पड़ो टेस्ट मध्यम जाना टेस्ट मध्यम आम जापर जे आमे गोटे माने लोकटी केते तार श्रवण शक्ति हरैची बा नॉर्मल अच्छी कि एबनॉर्मल किछि बा को प्रकार तार हियरिंग लॉस होई परछि जति तांकर कानर किछि समस्या थाए तार किछि समाधान बाट दे समस्या जदि थाए ता समाधान बाट अछि सपोज ट्रैफिक पुलिस मन को आम इयर प्लग दे परियो अपन जंतु कहले सार पचारे इयर प्लग देले जेते परिमाण रे जिबा कथा कोन शब्दटा डायरेक्ट बाजिया कथा ताठू कम बाजिवो या द्वारा एते क्षति पहुंचे परिबनी जो मानकर ऑलरेडी क्षति हे जाइथिबो कान सेत मानक पे कोन रेडमी रहिछि क्षति जो मानकर हे जाइथिबो तो ताहा पे किछि करि परिबनी माने हम जदी हियरिंग गार्ड दरकार हबो कि ये हबो तले हियरिंग गार्ड श्रवण यंत्र हमें दे परिबा सरकार भी स्क्रीनिंग रो किछि जाना पड़नी कार कई वाक्स अछि कि अछि बहुत यंग लोक सब आछंती ओल्ड पीपल बहुत दिन धरी एक्सपोजर बा बहुत दिन धरी नॉइज एक्सपोजर ये तो प्राय यंग ये माने के वर्ष 2 वर्ष 3 वर्ष ये भितर एते हियरिंग लॉस केस नहीं शुणुले प्रतिक्रिया डाक्तर देखुं बर्तमान टेस्ट चली जड़े ट्राफिक कन्स्टेबल रही प्रतिक्रिया नवा जहाँ टेस्ट सरी मैडम बसी थे आप बसिक टेस्ट होता कौन आपन को बर्तमान किसी कहले स्क्रीनिंग ना सेमती किसी विशेष माने आम जेहेतु ट्रैफिक रे ड्यूटी करूचु से आमर नॉइज सब बेले रोचु सो आमर टेस्ट निहाती दरकार प्रति 3 मंथ हो 6 मंथ हो आमको टेस्ट कराउछन बहुत भल से टेस्ट करैले तापर कहले कि तुम मानकर विशेष किसी आम ए न्यू जॉइन करिछु तो आमर किछि हेनी कान रे हियरिंग पावर लेस हेनी जबन बहुत आगु रहि जइछनी कार 80% 70% लेस हे जइछि विरक्त लागे ना ट्रैफिक पोस्ट लाले पछाड़ हॉर्न बाजुथिबो बुलेट रो साउंड निश्चय विरक्त तो लगे हेले भी ता भीतर रही हमको ट्रैफिक को कंट्रोल करिया को पड़े बिल्कुल शुणुले जिते हॉर्न बाजु थाए से अनेक समस्या होता है ये थे ट्रैफिक कन्स्टेबल जहाँ टेस्ट होती आउ जड़े महिला कन्स्टेबल बसी जहाँ परीक्षा चली Jupiter Public School awarded as #1 CBSE school in Odisha by the Times of India in promising category. Best faculty, world class infrastructure, admissions open.